सुनो सुनो, आज जंगल में होगी जलेबी पार्टी। जो नहीं आएगा उसे मिलेगी कड़वी करेला जूस। अरे जलेबी कौन बनाएगा? मैं कढ़ाई संभालूंगा। मैं सबको न्योता दूंगा। टेन टेन। अरे वाह, अब तो जलेबी के साथ फ्री में शरबत भी मिल गया। आज से हर महीने होगी मस्ती जंगल में पार्टी।